बैक डियर स्टूडेंट्स। आज हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। टाइपिंग टेस्ट के लिए मैं स्टूडेंट को दावत देती हूँ। जी स्टूडेंट अपना तारुफ करवाएं। मेरा नाम अरीबा है और मैं ऑफिस में कोर्स कर रही हूँ और आज मेरा पहला टेस्ट होना है। जी, तो आपसे एक क्वेश्चन भी किया जाएगा कि कीबोर्ड में कितनी कैटेगरीज़ हैं? 7। चले ठीक है, आप करना स्टार्ट करें। जी 44 माशाल्लाह से ठीक है, चलें बहुत अच्छी है।